कोई शहर की संगल भी सही करूँ। अबे मैं हरिया क्यों कर रहा? रुक जा, बात से बात रुक जा ना। ये यार ये शावर चुका ऐसा कौन चुकेगा? अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको खुश रखे। ये मैंने क्रैंक बनाई है, ये जीनिंग फैक्ट्रीज में काम आती है। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। ये गाइस ओके है क्रैंक।